तो हेलो फ्रेंड्स, तो हमारे पास इस जेब्रोनिक्स का होम थिएटर आया है। तो इसका प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है वो आप लोगों को पहले दिखा देते हैं। तो कुछ ऐसा आवाज आ रहा है, ठीक है। बेस में से सिर्फ ऐसा आवाज आ रहा है, ठीक है। तो यही इसका दिक्कत है। यहाँ पे तो ऑन तो हो जाएगा, यहाँ पे ऑक्स लाइन दिखा रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे ऐसा आवाज आ रहा है। ऐसा आवाज नहीं आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल ही कोई भी आवाज नहीं आना चाहिए जब तक साउंड ना दे, लेकिन इनमें ऐसा नहीं है। यहाँ पे कुछ आवाज आ रहा है। इसका ही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे करेंगे वो जानेंगे। तो पहले तो हम इसको खोल लेते हैं, उसके बाद आगे मिलते हैं। तो चलिए, मैं यहाँ पे खोल लिया हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही खोला हूँ, यहाँ पे बेसिकली मेरे को ये दिख रहा है 4 यहाँ पे आईसी है। तो बेसिकली यहाँ पे 2 सबवूफर के लिए और 2 जो पीछे का स्पीकर है, यहाँ पे 4 स्पीकर चलता है, उसके लिए है। तो जो सबवूफर चलता है उसका आईसी कौन सा है उसको मेरे को ढूंढना है। तो कनेक्टर यहाँ पे है, मतलब इस साइड पे है, तो ये 2 आईसी ज़्यादा चांसेस है। फिर भी हम देख लेंगे कि कनेक्शन कहाँ गया है। तो ये इस आईसी से जा रहा है और ये वाला इस आईसी से जा रहा है। तो दोनों आईसी से यहाँ पे इसका कनेक्शन है। तो पहले तो इस स्पीकर को खोल लेंगे। कैसे, देखिए यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे दोनों आईसी को ही चेंज कर देते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। मैं यहाँ पे पहले देखूंगा कि आईसी कौन सा खराब है। यहाँ पे दोनों आईसी एक साथ खराब नहीं होता, एक आईसी खराब होता है। तो कुछ केस में दोनों आईसी खराब होता है, लेकिन वो बहुत ही कम होता है। तो यहाँ पे हम अगर एक आईसी को बचा लेंगे जो कि इसमें ओरिजिनल आईसी होता है, तो आप ऐसे मार्केट पे अच्छा वाला आईसी नहीं पा सकते जल्दी से, ठीक है। होता है कुछ केस में आपको अच्छा मिल जाता है, लेकिन आप ऐसे नहीं पा सकते। लेकिन इसके अंदर जो रहता है वो काफ़ी अच्छा होता है। पहले जो ब्रांड जो देता है वो काफ़ी अच्छा होता है। तो चलिए, पहले तो हम इसको ढूंढते हैं कौन सा आईसी यहाँ पे खराब है, कहाँ से वो आवाज़ आ रहा है। तो उसके लिए तो एक स्पीकर चाहिए। तो मैं यहाँ पे स्पीकर को लगा देता हूँ और मैं यहाँ पे पावर ऑन करूँगा। और इसका स्पीकर का वायर मैंने खोल लिया है। तो पावर ऑन किया, पावर इंडिकेटर आ चुका है। तो इस वायर को हमको एक वायर को, कोई भी एक वायर को ग्राउंड जो है उसके साथ टच करना है। ग्राउंड कहाँ पे मिलेगा? जो ट्रांसफार्मर का इनपुट है उसका मिडिल वाला पिन ग्राउंड होता है, ठीक है, जो 0 वाला पिन है। तो मैं यहाँ पे टच कर लेता हूँ, यही मेरे को 0 लग रहा है, हाँ। और एक जो वायर है, हम इस स्पीकर का लीड का कोई भी हिस्से पर हम टच करेंगे। तो इस साइड पर टच किया, कोई भी आवाज नहीं आ रहा है। और इस हिस्से पे भी टच किया, कोई भी आवाज नहीं आ रहा है। लेकिन हम अगर 2 हिस्सा यहाँ पे टच करें तभी भी कोई भी आवाज नहीं आ रहा है। ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऐसा तो नहीं होना चाहिए। तो स्पीकर का वायर को फिर से लगा लेते हैं। बेसिकली प्रॉब्लम आप देख सकते हो। तो जो प्रॉब्लम है वो गायब हो चुका है एक्चुअली। अगर ऐसे गायब होगा तो आप ढूंढ नहीं पाओगे। तो अभी आवाज आ रहा है, तो अभी ट्राई करते हैं। फिर से गायब हो चुका है। तो नॉर्मली आपको ऐसे करके पता चल जाता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है कि जैसे ही मैं लोड खोल रहा हूँ तो ये गायब हो रहा है। तो गायब तो ज़्यादातर होता नहीं है, लेकिन इनमें हो रहा है तो दिक्कत
मेरे को इसको ढूंढने में इसीलिए आ रहा है। तो साउंड, तो यहाँ पे मैंने जैसा कि देखा कि ऐसे करके मेरे टेस्ट नहीं हो रहा है कि स्पीकर का दूसरा स्पीकर लेके ग्राउंड टू दोनों जो पॉइंट है वहाँ पे साउंड तो आएगा। कुछ ज़्यादातर केस में हो जाता है कि यहाँ पे जिस साइड से वो आवाज़ आ रहा है उस पॉइंट पर अगर टच करेंगे तो उस जगह पर अगर आवाज़ आ रहा है ऐसा, तो उस ट्रैक को आप ट्रैक करेंगे कि एक आईसी से इन दोनों में से ट्रैक इन दोनों आईसी पर जा रहा है। ठीक है, दोनों जो पॉइंट है वो दोनों आईसी पे जा रहा है। तो ग्राउंड से बेसिकली हम दोनों आईसी का साउंड टेस्ट कर रहे हैं। अगर इससे आ रहा था तो इसको चेंज करना है, अगर इससे आ रहा है तो इसको चेंज करना है। अगर दोनों से ही आ रहा है तो यहाँ पे भी एक ट्रिक है, एक तो नॉन इन्वर्टिंग के लिए काम करता है और एक इन्वर्टिंग के लिए काम करता है। तो वहाँ पे भी एक ही आईसी खराब होता है, लेकिन वो थोड़ा सा ढूंढना आप लोगों के लिए दिक्कत वाली होगा, क्योंकि यहाँ पे जो नॉन इन्वर्टिंग वाली इनपुट है वो ग्राउंड पे रहता है और इन्वर्टिंग इनपुट से वो ऑपरेट होता है। तो बेसिकली इस आईसी का आउटपुट से एक आईसी चलता है। ठीक है, मान लीजिए ये मेन आईसी है, इसका आउटपुट से ये चल रहा है, तो तब क्या होगा, दोनों आईसी में ही आवाज़ सेम आएगा, क्योंकि मेन आईसी से अगर वो आवाज़ आ रहा है तो उन केस में दोनों आईसी में ही वही आवाज़ आएगा। तो उस केस में आपको मेन आईसी से वो दिक्कत है। सेकेंडरी और एक मेन है, जो कि मेन एक आउटपुट का, उसके बाद इन्वर्टिंग इनपुट से वो चलता है, तो इसलिए उस जगह पर ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। तो चलिए, मैं यहाँ पे जैसा कि देखा कि यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा चलने पर कोई भी ऐसा कुछ नहीं आ रहा है, स्टार्टिंग पे आ रहा है। तो काफ़ी दिक्कत वाली बात है कि यहाँ पे सिर्फ स्टार्टिंग का कुछ सेकंड के लिए आ रहा है। आप अगर फुल साउंड पे गाना चला दोगे तो वो साउंड गायब हो रहा है, वो जो आवाज़ आ रहा है वो गायब हो रहा है। तो अभी देखिए ऐसा कुछ आवाज़ नहीं आ रहा है, क्योंकि आईसी में थोड़ा सा आधा घंटा 1 घंटा लगभग मैंने चलाया, तो इसलिए यहाँ पे कोई भी साउंड ऐसा नहीं आ रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे आईसी तो ऑलमोस्ट सही है, थोड़ा सा ही दिक्कत है, लेकिन कस्टमर इसको पसंद नहीं कर रहा है, तो इसको हमको चेंज करना पड़ेगा। दोनों आईसी को ही अभी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि जो दिक्कत है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। और कौन सा आईसी से आ रहा है वही भी अगर दोनों आईसी से भी आ रहा था तो पता कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे जैसे ही मैं इस वायर को खोल रहा हूँ तो पूरा वो जो आवाज़ है वो गायब हो रहा है, और कुछ टाइम बाद ही गायब हो रहा है। तो उसको ढूंढ पाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। तो ये बेसिकली मेन आईसी है, साउंड ज़्यादा आ रहा है, और ये जो सेकेंड आईसी है ये वाला सेकेंड आईसी है। ठीक है, तो चलिए दोनों आईसी को यहाँ पे चेंज करते हैं।
Mm-hmm.